रहमतुल्लाहि व वक् आई एम नशो निदा साबिर इस उम्मीद के साथ कि आप सब लोग खैरियत के साथ होंगे इस वक्त जो हर्ब आप लोगों के सामने मौजूद है इसको रतन जोत के नाम से जाना जाता है और ये एक खारदार पौधे की जड़ होती है जो कि छोटा सा पौधा होता है और इसके पौधे के जो पत्ते होते हैं वो काहू के पत्तों के मुशाबे होते हैं मगर उससे किसी कदर जो हैं वो छोटे होते हैं जड़ जौन सी है वो छिलकेदार होती है और तमाम की तमाम जड़ जो होती है वो छिलकों से ढकी रहती है और इसको दवान जो है वो इस्तेमाल किया जाता है जड़ जो है वो सुर्ख रंग की होती है फूल और बीज जो हैं वो इसके स्या रंगत के होते हैं और जड़ के अंदर हल्की सी तलखी होती है और खुशबूदार होता है और जब तेल वग़ैरह के साथ जलाएं उसको तो एक तेज़ सी बदबूसी भी आती है ठीक है जी तो अगर आप इसके मिजाज के अतबार से देखें तो इसका मिजाज जो है वो खुश गर्म मिजाज है यानी ये उजलाती गुदी मिजाज की हामिल है यानी ये कल्ब और उजलात को मशीनी तौर पर तेज़ कर देती हैं और इसके अलावा इसके मजीद ख़्वास जो हैं ये काबिज है मुजफ़ है जाली है और जो है ये पत्थरियों को भी तोड़ती है और मुद्र हज़ है अगर आप लोग इसके फ़वाद के अतबार से इसके देखा जाए तो रतन जोत जो है अंदरूनी तौर पर बहुत कम इसका इस्तेमाल किया जाता है लेकिन पुराने बुखारों और बलग़मी खांसी वग़ैरह के अंदर भी ये मुफीद होती है और बैरूनी तौर पर इसका इस्तेमाल जो है वो ज़्यादा होता है और बैरूनी तौर पर मुख्तलिफ तरह की जो मरहमें तैयार की जाती हैं उनके अंदर इसको शामिल किया जाता है या जो मालिश करने के लिए रोगन वग़ैरह तैयार किए जाते हैं उसमें भी इसको जला कर शामिल किया जाता है और फिर उन रोगनों को इस्तेमाल किया जाता है एक बहुत ही अहम चीज़ मज़ेदार किस्म यहाँ पर आपके साथ शेयर करूँगी कि रतन जोत जो है अगर इसको रोगने कुजद में जला कर इसका तेल तैयार किया जाए तो टूटी हुई हड्डी पर अगर इसका कपड़ा तर करके रखा जाता है जिससे टूटी हुई हड्डी जो होती है वो बहुत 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 जल्द जो है वो जुड़ जाती है और जो दर्द होती है वो भी आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होना शुरू हो जाती है और सूजन भी कम हो जाती है इस तेल के मज़ीद खवास ये होते हैं कि यही तेल अगर आप गंजपन के ऊपर लगाएँ जो हजरात गंजपन का शिकार होते हैं इनके सर के बाल गिर गए होते हैं उनके ऊपर लगाने से दोबारा से जो न्यू हेयर्स हैं बेबी हेयर्स हैं नए बाल जो हैं वो पैदा होने शुरू हो जाते हैं और जितने भी दर्दों के मरीज़ होते हैं जिसके अंदर गेंटिया का दर्द है जोड़ों का दर्द है वो ख्वा मुजमन दर्द हों उसके लिए भी बतौर मुशक्न दर्द अलम के लिए इसको इस्तेमाल करवाया जाता है ठीक है जी इसके अलावा भी इससे मुख्तलिफ तरह की अद्वियात जो होती हैं वो हमत के अंदर तैयार की जाती हैं और इसका जो रोगन है अगर इसको फोड़े पिंसीय के ऊपर लगाया जाए तो फोड़े पिनसीों के ऊपर लगाने से फोड़े पिंसियाँ जो हैं वो जल्द तहलील होना शुरू हो जाती हैं और जितने भी बर्स के और जब यानी ख़ारिश वग़ैरह के पेशेंट्स होते हैं उनके लिए भी ये इंतहाई इंतहाई कार आमद एक हर्ब है और जैसा कि मैंने बताया कि काबिज़ है और हाबिज़ है उसकी वजह से अगर इसको तेल में मिलाकर लगाया जाए मालिश वगैरह की जाए तो जिन लोगों को कसरत के साथ पसीना आता है उनके लिए भी ये एक बहुत अमेजिंग रिजल्ट्स जो हैं वो रखती है ठीक है जी आखिर में आप लोगों के साथ एक रतन जोत के हवाले से एक नुस्खा शेयर करती हूँ कि कोई सा भी जो तेल है कोई रोगन लेना है वो आप तकरीबन पाँच तोले के करीब अगर लेते हैं रतन जोत जो है वो उसको दो तोले के करीब ले लें और कार्बेलिक एसिड जो है तकरीबन आधा तोला के करीब लेना है तो सबसे पहले जो रतन जोत होगा इसको आपने जोन सा भी रोगन लिया है तेल लिया है उसके अंदर जला देना है और फिर उसके अंदर कार्बेलिक एसिड जो है वो शामिल करना है ये आपके पास एक रोगन तैयार हो गया और जो कि फोड़े और पिंसियों पर लगाने के लिए एक नहायत ही मुफीद रोगन है इसको बनाकर इस्तेमाल करवाया जाता है फोड़े पिंसियों के लिए इनको जल तहलील करने के लिए जो कि अपनी एक बेहतरीन मिसाल रखता है बहुत ज़्यादा अमेजिंग रिज़ल्ट रखता है तो उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो से आप लोगों को भरपूर फ़ायदा होगा मेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए दुआ में याद रखिए अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु